आपका पेशेंट वेंटिलेटर पे है और सडनली उसे कार्डियक अरेस्ट हो जाता है। इधर आप सीपीआर स्टार्ट करते हैं, एसीएलएस के प्रोटोकॉल शुरू हो जाते हैं। अब पेशेंट पहले से वेंटिलेटर पे था, ऐसे में आप वेंटिलेटर की सेटिंग्स का क्या करेंगे? एक तरीका तो ये होता है कि आप पेशेंट को वेंटिलेटर से हटाएं, अम्बू बैग कनेक्ट करें, अम्बू बैग को ऑक्सीजन से जोड़ें और सीपीआर के साथ साथ अम्बू बैग करते रहें, जैसा एसीएलएस के प्रोटोकॉल में है। अगर आपके पास लोग कम हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप वेंटिलेटर की सेटिंग्स को कुछ चेंज कर दें, क्योंकि जो रूटीन सेटिंग्स चल रही है उसके साथ यदि आपने पेशेंट को वेंटिलेट किया और साथ में सीपीआर किया तो उसको वेंटिलेशन ठीक से डिलीवर नहीं होगा। तो वेंटिलेटेड पेशेंट की सीपीआर सेटिंग्स क्या रखनी है ये मैं आपको सिखाऊंगा अगले 5 मिनट में। मेरा नाम है डॉक्टर सुबोध चतुर्वेदी और ये प्लेटफॉर्म है क्लिनिकल गुरुजी का, जहां पर मैं कोशिश करता हूं कि डॉक्टरों के क्लिनिकल स्किल्स इंप्रूव किए जाएं एक आसान समझ में आने जैसी भाषा में। तो वेंटिलेटर सेटिंग्स क्या रखनी है जल्दी जल्दी समझते हैं। सबसे पहली चीज, मोड हम रखेंगे वॉल्यूम कंट्रोल CMV। वाई वॉल्यूम कंट्रोल? बिकॉज आपको इंश्योर करना है कि जितना CO2 वॉश होना है वो हो जाए, और ये सबसे अच्छा वॉल्यूम कंट्रोल में ही होता है। दूसरा CMV में भी अगेन वही बात है कि जितना अच्छा आपका, जितना कंट्रोल्ड मोड रहेगा उतना आपको श्योर रहेगा कि हाँ इतना टाइडल वॉल्यूम तो डिलीवर हो ही रहा है। ये चीज़ प्रेशर कंट्रोल या प्रेशर सपोर्ट में नहीं पॉसिबल है। टाइडल वॉल्यूम क्या रखेंगे ऐसे में? टाइडल वॉल्यूम आपको थोड़ा सा हायर साइड रखना है, अप्रॉक्सीमेटली 8 ml पर kg आइडियल बॉडी वेट के हिसाब से। तो यानी यदि आपके पेशेंट का आइडियल बॉडी वेट अप्रॉक्सीमेटली 70 kg है तो आप कितना रखेंगे? करीब करीब 550-600 ml का टाइडल वॉल्यूम आपको उसका रखना है। FiO2 ऑब्वियसली 100 रखनी है, क्योंकि पेशेंट अरेस्टेड है, आप चाहते हो कि जितनी ज़्यादा उसको ऑक्सीजन डिलीवर हो जाए उतना अच्छा। तो रिससिटेशन के समय FiO2 100 इज नो प्रॉब्लम। फिर रेस्पिरेटरी रेट आपको 10 पर मिनट का रखना है। 10 क्यों? क्योंकि एक तो ये ACLS प्रोटोकॉल के पैरेलल चलता है, दूसरे यदि आप हाइपर वेंटिलेट करेंगे तो उससे प्रॉब्लम होगी। क्या प्रॉब्लम होगी? हाइपर वेंटिलेशन से बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, परफ्यूजन कम हो जाता है कोरोनरी का और बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। हाइपर वेंटिलेशन हमें नहीं करना है, ACLS वाले भी मना करते हैं, और वेंटिलेटर सेटिंग्स में भी हमें नहीं करना है। हमें प्रॉपर टाइम देना है उसकी चेस्ट रिकॉइल वगैरह होने देने का। यदि अगर CPR चल रहा है और उसी समय कंटिन्यूस वेंटिलेशन भी चल रहा हो तो वो हिंडर करेगा दोनों चीज़ों में। फिर बात आती है Pmax अलार्म की। आपको मैक्सिमम प्रेशर कितना अलाउ करना है वेंटिलेटर पे? आपको उसे 60 पे सेट करना पड़ेगा। नॉर्मल वेंटिलेशन में आप इसको लगभग 25-30 के आसपास रखते हो, क्योंकि एक नॉर्मल पेशेंट है, उसकी नॉर्मल कंप्लायंस है, उसमें 30 का Pmax पर्याप्त होता है। यहाँ जब आप CPR कर रहे हो तो आप पेशेंट के चेस्ट में इंट्राथोरेसिक प्रेशर बढ़ा रहे हो, तो ऑब्वियसली उसके अंदर के प्रेशर्स बहुत ज़्यादा जाएंगे, 30, 40, 50 तक तो जाएंगे ही। तो इस अलार्म की लिमिट आपको 60 रखनी है, अदरवाइज उसको उतना टाइडल वॉल्यूम डिलीवरी नहीं होगा। तो Pmax और Pmax का अलार्म आपको 60 पे रखना है। ट्रिगर यहाँ आपको बंद रखना है, क्योंकि जो भी आप CPR कर रहे हो उससे फॉल्स ट्रिगर जनरेट होंगे और वेंटिलेटर पूरे समय कंफ्यूज होगा। अगर ट्रिगर में ऑफ का कंसेप्ट नहीं है तो ट्रिगर की वैल्यू इतनी ज्यादा रख दें कि वो ट्रिगर ही ना हो। जैसे ट्रिगर की वैल्यू क्या होती है? प्रेशर में होती है और फ्लो में होती है, एक में माइनस में होती है, एक में प्लस में होती है। तो आपको इतना ज्यादा रखना है, उसको 5 लीटर का फ्लो या -5-6 का प्रेशर ऐसा रखना है कि वो ट्रिगर ही ना हो पाए। और फाइनली यहां पे आपको उसका IE रेशियो 1:5 रखना है। 1:5 क्यों? क्योंकि अगेन यदि आप 10 का रेट रखोगे और 1 सेकेंड का आपका इंस्पिरेटरी टाइम है तो वो ऑटोमेटिकली 1:5 हो जाएगा। अगेन आप चेस्ट को रिकॉइल होने का समय देना चाहते हो, आप वेंटिलेशन को पूरा समय देना चाहते हो, आप हाइपर वेंटिलेशन अवॉइड कर रहे हो, आपको सिर्फ इंस्पिरेशन 1 सेकेंड में देना है और 4-5 सेकेंड देने हैं उसकी सांस को बाहर निकलने देने के। और एक आखिरी चीज कि इसमें यदि आपको पीप रखना हो तो आप पीप को 0 रखेंगे। कुछ स्टडीज हुई हैं जो 5 के पीप को ठीक बताती हैं, पर फिर भी मोस्टली यहां आप चाहोगे कि वीनस रिटर्न कम ना हो, क्योंकि पेशेंट का CPR चल रहा है। आप ऐसे में पीप को भी लोअर साइड रखोगे, 0 पे रखोगे, जीप कहते हैं जिसको हम। ये एक बड़ा अच्छा पेपर आया था जर्नल ऑफ क्रिटिकल केयर में, उसका डायग्राम है, आप देख सकते हो, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आप इस पेपर को नेट पे भी सर्च कर सकते हो। आपको अगर ऐसे ही टॉपिक्स और पढ़ने में इंटरेस्ट हो तो मुझे बताइएगा, नीचे कमेंट्स में लिखिएगा, मैं आपको और टॉपिक्स इस तरह के छोटे छोटे से पढ़ाऊंगा। अभी तक के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं।